हेलो एवरीवन, वेलकम टू क्रेजी एमजी ट्रिक्स। मेरा नाम है मोहित गंगवार। आज हम लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी 8080 द्वारा जो जूनियर असिस्टेंट की भर्ती हुई थी 2019 में, इसकी लिखित परीक्षा हुई थी, प्रारंभिक परीक्षा। उसकी टाइपिंग की डेट आपकी आ गई है 23 जून से लेकर के 28 जुलाई तक ये एग्जाम आपका होने वाला है। जितने भी कैंडिडेट एग्जाम देने जा रहे हैं तो जनवरी 2021 में एक 2016 वाली जो जूनियर असिस्टेंट की भर्ती थी उसकी परीक्षा मैंने दी है, तो उसका मैं जितना अनुभव अपने ही तरफ से हो सकता है साझा कर सकता हूँ कि क्या हुआ था, कैसे एग्जाम हॉल में एंट्री होती है और कितने समय बाद टाइपिंग होती है, कहाँ कहाँ पर हमें जाना होता है, कितना टाइम लगता है। इन सभी बातों के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे विस्तार से। तो यहाँ पर देखिए, एग्जाम सेंटर में प्रवेश से लेकर के टाइपिंग होने तक का पूरा विवरण मैं आपको बताता हूँ, जो कि जनवरी 2021 में टाइपिंग हुई थी इसी जूनियर असिस्टेंट की 2016 वाली भर्ती की। ठीक है, तो इसमें क्या करना है, ये परीक्षा आपको मैंने बता ही दिया कि 23 जून से 28 जुलाई 2021 के बीच में होने जा रही है। तो सबसे पहला स्टेप इसमें क्या फॉलो होगा, जैसे ही आप एग्जाम हॉल में जाएंगे आपकी एंट्री होगी, सबमिशन ऑफ कोविड डिक्लेरेशन। एक जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा तब आपको एक कोविड-19 का डिक्लेरेशन फॉर्म डाउनलोड करना होगा और वो फॉर्म जो है वहां पर सबमिट होगा। प्लस आपका जो एडमिट कार्ड है वो सब चेक होगा, आईडी, फोटो, ये सब चेक होंगे एक काउंटर पे। जैसे जैसे आप एंट्री करेंगे तो गेट के अंदर 3 तरीके के स्टॉल लगाए जाएंगे अलग अलग। एक लड़कियों का होगा और एक जगह यहाँ पर आपका फोटो, आईडी वगैरह चेक होगा और एक जगह आपका यहाँ पर ये कोविड डिक्लेरेशन वाला फॉर्म जहां पर लिया जाएगा। ठीक है, उसके बाद जब ये आपका एडमिट कार्ड वगैरह चेक हो जाएगा उसके बाद आपको एक टोकन टाइप का दिया जाएगा और उस टोकन को लेकर के आपको एक वेटिंग रूम में जाना होगा। उस वेटिंग रूम में लगभग आपको 30 मिनट तक रहना होगा। ठीक है, 30 मिनट तक रहना होगा। लगभग 10 से 15 लोग वहां पर कुर्सी पड़ी होगी। अंदर आप हॉल में जाएंगे, लगभग 10-15 लोग वहां पर बैठे होंगे और लगभग 30 मिनट आपको वहां पर वेट करना होगा। इसके बाद आपको वहां से कहा जाएगा वेटिंग, ये बायोमेट्रिक रूम में जाने के लिए। ये जो बायोमेट्रिक रूम है ये बिल्कुल फर्स्ट फ्लोर पे जैसे ही आप चढ़ेंगे वहां पर बायोमेट्रिक रूम आपका होगा। बायोमेट्रिक रूम में भी लगभग वहां पर ऑलरेडी पहले से ही लगभग 20 से 25 लोग बैठे होंगे। वहां पर एक एक करके आपको बुलाया जाएगा और आपका बायोमेट्रिक लिया जाएगा। बायोमेट्रिक लेने का मतलब यहाँ पर ये है कि ये चेक करते हैं कि क्या वही कैंडिडेट एग्जाम देने आए हैं जिन्होंने प्री की परीक्षा पास की है। ऐसा तो नहीं है कोई प्री की परीक्षा किसी और ने पास की है और टाइपिंग देने कोई और आ गया है। तो ये चीजें बायोमेट्रिक वगैरह होता है। उसके बाद ये बायोमेट्रिक रूम में भी आपको लगभग 30 मिनट लग जाता है। लगभग 30 मिनट यहाँ पर भी आपको वेट करना पड़ेगा। बायोमेट्रिक रूम में जाने के बाद जब आपका बायोमेट्रिक हो जाएगा 30 मिनट का समय आपको लग जाएगा। उसके बाद स्टेप 4 जो आपका आएगा, आपको टाइपिंग एग्जाम हॉल में जाना होगा। और ध्यान रखेंगे यहाँ पर एग्जाम हॉल में आपको मैक्सिमम 5 से 10 मिनट दिए जाएंगे। यहाँ से आपकी काम की बातें स्टार्ट है, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर समय बहुत कम देते हैं। जैसे ही आप एग्जाम हॉल में प्रवेश करेंगे आपसे कहा जाएगा आप अपना कीबोर्ड चेक कर लीजिए कि आपका कीबोर्ड सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इसके बाद आपसे कहा जाएगा आपको बैठने में कोई दिक्कत तो नहीं है, वो सब देख लिया जाएगा। आपको फंड कौन सा सिलेक्ट करना है, मंगल या कुर्तीदेव, वो सब वगैरह सिलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। पहले आपकी इंग्लिश की टाइपिंग होगी, ये भी ध्यान रखेंगे। पहले इंग्लिश की टाइपिंग होगी और 5 मिनट में जब वो कंप्लीट हो जाएगी आपको स्पीड वगैरह जितनी भी आपकी आई है तुरंत वहां पर शो कर देगा। और उसके 5 से 10 मिनट, 5 मिनट के अंतराल पे फिर आपकी दूसरी टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगी। दोनों टाइपिंगों के बीच में आपको 5 मिनट से ज्यादा गैप नहीं दिया जाएगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, आपको मेंटली प्रिपेयर होके जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको टाइपिंग एग्जाम हॉल में 5 से 10 मिनट का समय दिया जाएगा। टाइपिंग स्टार्ट होने से पहले की बात कर रहा हूं। उसके बाद जैसे ही आप चेक कर सकते हैं कि एमएस वर्ड में कि सारे कीबोर्ड की जो कीज हैं वो सही से काम कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं, जो आपने फंड सिलेक्ट किया है वो प्रॉपर है कि नहीं। तो उसके लिए समय दिया जाता है, लेकिन वो बहुत कम समय दिया जाता है। एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको कोई टेस्ट नहीं दिया जाएगा। कि जैसे आप कोई ऑनलाइन एग्जाम देने जाते हैं तो वहां पर एक सैंपल पेपर होता है। ठीक है, सैंपल पेपर में आपको लगभग 4 से 5 मिनट तक का आपको एक सैंपल पेपर दिया जाता है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आप वहां पे क्लिक करके देख सकते हैं और सबमिट करते हैं वो टेस्ट। ये ऑनलाइन एग्जाम में होता है। लेकिन इस टाइपिंग एग्जाम में ऐसा कोई मटेरियल आपको नहीं दिया जाएगा कि आपको टाइप करके देखना है
कि आप सही से टाइप कर रहे हैं कि नहीं, आप मतलब खुद से चेक नहीं कर सकते। आप MS वर्ड खोल के अपना वहां देख सकते हैं कि सही से काम कर रहा है कि नहीं। इसके अलावा और कोई सुविधा नहीं है कि हाँ आपको कोई सॉफ्टवेयर दे दिया जाए, आप कहें कि हाँ हम अपनी स्पीड चेक कर लें, तो इस तरीके की कोई सुविधा वहां पर नहीं मिलने वाली है। कोई सैंपल पेपर नहीं दिया जाएगा, टाइमर वहां पर लगा होगा, जैसे ही वो काउंटडाउन 0 पे आएगा आपका स्टार्ट हो जाएगी टाइपिंग, और 5 मिनट के अंदर आपको वो पैसेज जो लिखा हुआ है वो टाइप करना होगा। उसके बाद जैसे ही आपकी टाइपिंग खत्म होगी, आपकी स्पीड शो हो जाएगी सिस्टम पर कि आपको, जैसे इंग्लिश है तो आपको 30 लाना है, 30 वर्ड पर मिनट, तो वो आपकी शो हो जाएगी। इसके बाद आपको 5 मिनट का ही गैप दिया जाता है। उसके बाद आपको दूसरी जो हिंदी की टाइपिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी, और उसमें भी आपको वही कोई सैंपल नहीं, कुछ नहीं, सीधे टाइपिंग स्टार्ट होगी और 5 मिनट बाद ही रुकेगा, और आप देख लीजिएगा आपकी स्पीड कितनी आई है। तो ये सब करने के बाद 2 ऑप्शन है, या तो मुंह लटका हुआ होगा, या तो आप खुशी खुशी आएंगे कि हाँ मेरी टाइपिंग हो गई। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं सभी कैंडिडेट, जितने भी कैंडिडेट ने मेहनत की है वो सभी सक्सेसफुल हों। टाइपिंग बहुत कठिन नहीं होती है, लेकिन आपने एक प्रॉपर टाइम पे अभ्यास किया हो अच्छे से, तो निश्चित तौर पर आपकी टाइपिंग निकल जाएगी। तो ये सारा जो स्टेप थे, ये सभी स्टेप फॉलो होते हैं। तो जितने भी कैंडिडेट एग्जाम देने जा रहे हैं टाइपिंग का 23 जून से, उन सभी को मेरी हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं आप सभी परीक्षा पास करेंगे और जल्दी से जल्दी अपनी टाइपिंग में सिलेक्ट होने की जो सूचनाएं हैं, खुशखबरी है, मेरे कमेंट बॉक्स में देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।